Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयं मुदीरयेत् नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टुकी नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्ण। तो आज हम पढ़ रहे फर्स्ट कैंटो 9 चैप्टर श्लोक क्रमांक 6 और 7 को हम लोग आगे बढ़ाएंगे। तो आई विल जस्ट रिपीट वंस एक बार श्लोक और ट्रांसलेशन को रिपीट करता हूँ। हरे कृष्णा श्री प्रभुपाद की जय। पर्वतो नारदो दौम्यो भगवान बादरायण भरदश्व भरद्वाज शैश्यो रेणुका सुतः वसिष्ठा इंद्र प्रमाद त्रितो ग्रतास्मदोस्थितः काक्षीवान गौतमो त्रैश्च कौशिकोत सुदर्शन। ट्रांसलेशन। ऑल दिस सेजेस लाइक पर्वत मुनि नारद दौम्य व्यास द इनकार्नेशन ऑफ गॉड भरदश्व भरद्वाज and Parashurama and disciple of Vasishtha, Indra Pramada, Trita, Grahasmada, Asita, Kakshivan, Gautama, Atri, Kaushika and Sudarshan were present. Hare Krishna. So, आज हम तीन महान ऋषियों के बारे में हम देखेंगे। तो we will first read purport. Purport by Srila Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai. Hare कृष्णा त्रिता। तो पहले ऋषि मुनि का नाम है त्रिता। वन ऑफ द थ्री सन्स ऑफ प्रजापति गौतम ही वॉज द थर्ड सन एंड हिज फादर टू हिज अदर टू ब्रदर्स वर नोन एज एकत एंड द्विता। ऑल द ब्रदर्स वर ग्रेट सेजस एंड स्ट्रिक्ट फॉलोअर्स ऑफ द प्रिंसिपल ऑफ रिलीजन। By dint of severe penance, they were promoted to Brahma Loka, the planet of Brahmaji lives. Once Trita Muni fell into well, he was an organizing worker of many sacrifices. As one of the greatest sage, he was also became to show the respect to Bhishmaji at his deathbed. He was one of the 7 sages in Varun Loka. He hailed from the western countries of the world. As such, most probably he belonged to the European countries. At that time, the whole world was under the Vedic culture. Second is Grahasmada, one of the sages of the heavenly kingdom. He was close friend of Indra, the king of heaven, and was a great as a Brahaspati. He used to visit the royal assembly of Maharaj Yudhishthira, and he also visited the place where Bhishma Dev breathed his last. Sometime he explained the glories of the Lord Shiva before Maharaj Yudhishthira. He was the son of Vitahaya, and he resembled in the future body of the Indra. Sometime the enemies of the Indra mistook him to Indra and arrested him.
He was a great scholar of Rig Veda, and thus he was highly respected by the Brahman community. He lived a life of celibacy and was powerful in every respect. Third is Asita. There was a king of the name, but here in the Asita mentioned is the Asita Devala Rishi, a great powerful sage of the time. He explained to his father 15 lakh verses from the Mahabharata. He was one of the members in the snake's sacrifice of Maharaj Janmajaya. He was also present during the coronation ceremony of Maharaj Yudhishthira. Along with other great rishis, he also gave Maharaj Yudhishthira instruction while he was one of the Anjana Hill, and he was also one of the devotee of Lord Shiva. हरे कृष्णा श्रील प्रभुपाद की जय। तो आज हम तीन ऋषि मुनि के बारे में देखेंगे जो भीष्म पितामह के जब वो सैया पे लेटे हुए थे उनके सामने वो भी वहाँ पे थे। तो द फर्स्ट इज त्रिता। ये जो त्रिता मुनि जो थे वो गौतम और अहिल्या के तीन पुत्र उनसे उनके ये पुत्र थे गौतम और अहिल्या का। और कहा जाता है कि जो तो तीन पुत्र उनका नाम था, एक तो एकत द्वित एंड तीसरे जो थे वो त्रिता थे। तो ये जो त्रिता जो पुत्र था वह ये जो गौतम। तो यहाँ पे जो प्रभुपाद जी मेंशन कर रहे हैं कि एक बार जो त्रिता नामक जो मुनि जो थे वह कुएं में गिर गए थे। तो उसका एक बहुत अच्छा स्टोरी हमको देखने मिलता है कि किस तरह कैसे त्रिता जो थे वो कुएं में गिर गए। तो इसके उदाहरण इसके इसके एक एक बार क्या होता है कि प्रभुपाद जी एक बार बॉस्टन में लेक्चर दे रहे थे। तो एक यही संदर्भ चल रहा था कि ये जो त्रिता जो है एक बार कुएं में गिर गए करके। तो ये एक मतलब एक लाइटर मोड पे था कि एक माताजी वहाँ पे प्रभुपाद जी के डिसाइपल, वो माताजी ने उनसे पूछ लिया कि प्रभुपाद जी ये जो त्रिता जो कुएं में गिर गए थे वो कैसे गिर गए। तो प्रभुपाद जी हंसते हुए कहा कि ये सब मतलब वो गिरे कैसे उठे कैसे ये सब आप क्वेश्चन मत करो। वेन एवर यू वॉन्ट टू क्वेश्चन यू हैव टू आपको इस तरह क्वेश्चन करना कि भागवतम के रिलेटेड आपको क्वेश्चन करना है। तो यह है एक मतलब एक फनी वहाँ पे एक संग में हुआ था सत्संग में कि माताजी क्वेश्चन कर रही थी इसके ऊपर। तो अभी जैसे कि त्रिता जो थे वह किस तरह कैसे गिर गए। तो जब ये जो गौतम जो उनके पिता जो थे गौतम ऋषि जब वह इस धराधाम से जब डिसअपीयर्ड हो गए वो जब यहाँ से चले गए थे उनके आखिरी वक्त के बाद वो चले गए थे। तो जो त्रिता मुनि जो थे उनको उन्होंने मुख्य बना लिया था, मतलब वही सबको देख रेख करना उस वो सब वो जितने भी वहाँ पे जगह पे और यज्ञ के लिए सबका जो मुख्य जो था वो त्रिता को बना दिया था। और ही वॉज द हेड, मतलब वो सबसे हेड हो गए थे। भले ही वो सबसे छोटे थे ये जो त्रिता, बट इन दोनों भाइयों में से उनको हेड बना दिया था त्रिता मुनि को। तो उसके वजह से ये जो एकत और द्वित जो थे उनके दूसरे जो भाई जो थे उनको वो बहुत मतलब बहुत क्रोधित होते थे और बहुत उनको गुस्सा आता था इसके वजह से कि इनको मैं तो छोटा हूँ, ये छोटा और हम दोनों बड़े हो के हमको उन्होंने हेड नहीं बनाया, इनको हेड बना दिया। और जो त्रिता मुनि जो थे वो बहुत सारे यज्ञ करते थे, मतलब बहुत सारे अलग अलग राजाओं के साथ वह जाग जाकर यज्ञ करते थे, ये जो पूरे संसार के शांति के लिए वो जाके यज्ञ करते थे। तो एक बार ये हुआ कि जो त्रिता मुनि थे यज्ञ करने जा रहे थे अपने मतलब गायों को और बहुत सारे लोगों को लेके यज्ञ करने जा रहे थे। और उनके पीछे मतलब जाते समय उनके पीछे ये जो दोनों जो भाई थे एकत और द्वित उनके पीछे से आ रहे थे। तो वो लोग काफी दूर तक गए तो ये एकत और द्वित ने क्या किया, मतलब वो जो उन्होंने क्या किया दूसरे डायरेक्शन में चले गए। मतलब त्रिता एक डायरेक्शन में जा रहा है एक रास्ते पर और ये लोग सब पीछे वाले जितने थे वो सब दूसरे डायरेक्शन में निकल चुके।
तो काफी दूर तक जाने के बाद देखा कि जो त्रिता जो थे वो त्रिता मुनि जो थे वो पीछे देखे तो कोई नहीं है, पीछे सब गायब, पीछे तो कोई नहीं थे। तो वो त्रिता क्या किए, अभी उनको कोई दिखाई नहीं पड़ा और वो बहुत कंफ्यूज हो गए, मतलब अभी कौन से डायरेक्शन में जाना है मुझे। तो जैसे थोड़ा देर आगे आगे गए तो एक जो बुल, ये जो बुल जो रहता है उनका एक झुंड आके त्रिता के ऊपर अटैक किए। तो जैसे ही वो अटैक किए तो वो पीछे के रास्ते से वो भागने लगे, काफी दूर भागते भागते तो एक वहां पे एक पुराना कुआं था उसमें जाके वो गिर पड़े। तो आगे जाके मतलब बहुत काफी समय के बाद, क्योंकि वो बहुत अच्छे शुद्ध उनका साधना था, तो उन्होंने त्रिता मुनि ने बृहस्पति की आराधना किया और उनसे उनको प्रसन्न करके उस कुएं से वो बाहर निकल गए। तो ये एक छोटा सा स्टोरी वहां पे आता है जो प्रभुपाद जी मेंशन कर रहे हैं त्रिता मुनि के बारे में, और बोलते हैं कि जो ये वरुण लोक में जितने भी जो सप्त ऋषि है उसमें से ये एक है, त्रिता एक सप्त ऋषि में से एक है वरुण लोक में। और यहाँ पे प्रभुपाद जी मेंशन भी करते हैं जी, जो तीनों जो भाई है एकद द्वित और त्रिता, ये बहुत बहुत बड़े ऋषि मुनि थे, इसके लिए लोगों को ब्रह्म लोक में उनको ट्रांसफर कर दिया गया था। और जो ये एकद जो है इसका इसका जो बड़ा भाई है त्रिता मुनि का, जो बड़े भाई है एकद करके, इनका और एक नाम भी है सतानंद बोल के। और यह ये जो मिथिला राजक जनक, जो मिथिला के जो राजा है जनक, उनके राज्य गुरु थे। और आखिर में प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य मेंशन भी करते कि ये जो त्रिता जो है मुनि, ये भारतवर्ष में जन्म नहीं लिए, इनका जो जन्म हुआ, हालांकि पहले तो सब वैदिक कल्चर में आता था पूरा दुनिया, बट उनका जन्म ये जो यूरोप में ब्रिटेन के आसपास कोई स्थान पे हुआ है उनका जन्म, इसके लिए ये वेस्टर्न कंट्री से आए हुए, उस तरह प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में मेंशन किया हुआ है। तो ये कुछ पॉइंट्स प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में कहा हुआ त्रिता के बारे में। और दूसरे जो मुनि है ये गृहस्माद, ये गृहस्माद जो मुनि है ये स्वर्ग के ऋषि मुनि थे। और ये जो अपने जो वेद है, वेद में जो ऋग वेद है इसके जो प्रमुख आचार्य ये गृहस्माद है, और उन्होंने आगे जाके ये एक संप्रदाय बना दिया, ऋग वेद का एक संप्रदाय उन्होंने बनाया हुआ है। और एक बोलते हैं कि ये जो महाराज युधिष्ठिर के साथ वो हमेशा मिलते थे ये जो गृहस्माद मुनि, और भगवान शिव जी का बहुत ग्लोरीफाई करते थे। और ये जो ऋषि मुनि थे बहुत पावरफुल थे, इवन गृहस्माद और ये जो बृहस्पति जो थे वो दोनों मित्र थे, और बृहस्पति के जैसे ये भी बहुत शक्तिशाली थे। और कुछ पॉइंट्स हमें मतलब मैंने चेक किया था कल, तो उसमें लिखा गया है कि ये जो महाभारत में भी कहा जाता है कि ये जो वितकत मुनि बोल के जो चंद्र वंश के जो राजा थे उनके पुत्र है गृहस्माद, और कहा जाता है कि ये इंद्र से जो बहुत क्लोजली थे और हमेशा वो इंद्र को मिलने जाते थे, बार बार मिलने जाते थे। तो ये जो इंद्र के जो शत्रु जो है वो क्या करते थे, ये गृहस्माद मुनि को इंद्र समझ के उनको पकड़ लेते थे। तो ये कुछ पॉइंट प्रभुपाद जी यहाँ पे मेंशन कर रहे अपने तात्पर्य में। और एक लास्ट में एक ऋषि मुनि है असीता करके, तो असीत मुनि जो है प्रभुपाद जी मेंशन कर रहे कि जब परीक्षित महाराज, हमने पहले भी देखा था कि जब परीक्षित महाराज को तक्षक नाग ने डस लिया था और उनका वध हुआ था, तो उनके जो बेटे जो है जन्मेजय, उनको इससे बहुत गुस्सा आ गया है तक्षक नाग के ऊपर। और जन्मेजय ने एक यज्ञ आरंभ किया, ये जो सर्पमेधे यज्ञ, तो उस समय मतलब वो सर्पमेधे यज्ञ में उन्होंने यही प्रतिज्ञा लिया था कि ये जितने भी सर्प जो है पूरा दुनिया में उसको मैं मार डालूंगा, तो उसके लिए उन्होंने यह यज्ञ प्रारंभ किया था। और उस समय भी अपने जो असित मुनि जो है वहां पे मौजूद थे उस यज्ञ में। और इनका एक नाम और भी पड़ता है, हालांकि इनको असित भी कहते हैं, और दूसरा उनको असित देवल ऋषि भी उनको कहते हैं। तो ये जो असित मुनि जो है वह भगवान शिव जी के बहुत बड़े भक्त है,
और कहा जाता है कि देवी भागवत में ऐसा लिखा गया है कि ये जो असित मुनि है ये व्यास देव जी के शिष्य है। और जैसे कि हम भगवद गीता में भी एक श्लोक देखते हैं, भगवद गीता में 10वें अध्याय में 12वें और 13वें श्लोक में इनका नाम आता है भगवद गीता में कि परम ब्रह्म परम धाम पवित्रम परमम भवान पुरुषम शाश्वतम दिव्यम आदि देवम अजम विभुम आहुस्त्वम राजसा सर्वे देव ऋषि नारद तथा असितो देवलो व्यास स्वयं चैव ब्रह्मीषि में। तो ये जो तीन जो ऋषि मुनि है असित देवल असितो देवलो व्यासा, ये जो ऋषि मुनि जो है असितो देवल इसके लिए कहा जाता है बिकॉज इनको कभी कभी असितो देवलो करके इनका नाम नाम बोला जाता है। इसके लिए हम अपने जो भगवद गीता में इनका नाम हम देख सकते हैं। और इनका एक और भी मेंशन हुआ है कि ये जो ब्रह्म विवर्त पुराण में कहा गया है कि भगवान शिव के आशीर्वाद से ये जो असित मुनि है उनको उनके एक पुत्र का जन्म हुआ, उसका नाम है देवल करके। ये भगवान के भगवान शिव के आशीर्वाद से इनको प्राप्त हुआ था देवल करके नाम का एक पुत्र। और एक जगह पे ब्रह्म विवर्त पुराण में कहा गया कि ये जो असित मुनि है उन्होंने जो मिथिला के राजा है जो जनक है उनको पुनर्जन्म के बारे में उन्होंने ज्ञान दिया था। तो देयर आर सम मोर पॉइंट या और कहा जाता है कि ये जो महाभारत के जो ग्रंथ में जो महाभारत का जो ग्रंथ है वह उनने ये जो असित मुनि ने वेद व्यास से सीखा। और युधिष्ठिर महाराज के युधिष्ठिर महाराज का जब अभिषेक हुआ था राज्य अभिषेक हुआ था तभी असित मुनि वहाँ पे उपस्थित थे। और असित मुनि ने जैसे कि प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में कहा गया है कि जो असित मुनि जो है उन्होंने अपने पिता को 15 लाख महाभारत का श्लोक वहाँ पे उनको बताया। तो यहाँ पे मतलब ये जो तीनों ऋषि मुनि है त्रिता गृहस्माद और असित इनके बारे में ज़्यादा कुछ डिस्क्रिप्शन आता नहीं है इसमें स्क्रिप्चर्स में, बट वट एवर प्रभुपाद जी ने बहुत अच्छे से हमको इसके बारे में बताया कि वह जहाँ पे गृहस्माद के बारे में उन्होंने बताया कि वह महाराज युधिष्ठिर के सभा में जाते थे और भगवान शिव का वो ग्लोरिफिकेशन करते थे और वह स्वयं गृहस्माद जो थे वो भगवान शिव के बहुत बड़े भक्त थे। और इवन हम देखते जो असित मुनि के इसमें देखते हैं कि जब महाराज युधिष्ठिर अंजना हिल में थे तो तभी भी मतलब जब ये जो पांडव जो थे जब वनवास के लिए गए थे और सब छोड़ के गए थे तो अंजना हिल में इनका दर्शन हुआ था उन्हें, वहाँ पे भी असित मुनि महाराज युधिष्ठिर से भेंट हुआ था। तो दिस सम पॉइंट्स आई रोटेड फ्रॉम सम लेक्चर्स, तो आई विल स्टॉप हियर। अगर किसी को कुछ पॉइंट ऐड करना है तो काइंडली। हरे कृष्ण श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्ण सर्वदेव प्रभु। हरे कृष्ण आवाज आ रहा है प्रभु? यस यस प्रभु जी। हरे कृष्ण या प्रभु। प्रभु फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू कि जस्ट शॉर्ट नोटिस पर तुमने ये क्लास लिया और इतना अच्छा क्लास लिया। एंड सरप्राइजिंग बात यह है कि एक्चुअली ये जो तीनों पर्सनैलिटीज एटलीस्ट असित का जो ऋषि है इनका नाम एक बार तो इसमें आता है भगवद गीता में, लेकिन बाकी जो ऋषि हैं दे आर ऑल वेरी रेयर, इनके बारे में कहीं पे ऐसा कुछ डिस्क्रिप्शन नहीं है। सो बहुत अच्छा तुमने प्रिपरेशन करके पूरा डिटेल इनका बताया, सो थैंक यू वेरी मच सर्वदेव प्रभु। हरे कृष्ण थैंक यू प्रभु, थैंक यू सो मच प्रभु जी। सिर्फ मैं एक पॉइंट यहाँ पे ऐड करना चाह रहा था कि कल मैं एक लेक्चर सुन रहा था उसमें बता रहे थे कि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि भीष्म पितामह का ग्लोरियस हम देख सकते हैं कि ये जो इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि थे जो हमने अभी तक कवर किया है, व्यासदेव जो थे, स्वयं भगवान परशुराम भी, परशुराम उनके सामने थे ये जो आखिरी वक्त में, तो हम यहाँ पे ये देख सकते कि हाउ
ग्लोरियस लॉर्ड भीष्मदेव, भीष्म पितामह कितने ग्लोरियस थे कि उस समय इतने सारे बड़े बड़े ऋषि मुनि जो थे, वी कैन सी दैट कल जो हमने कवर किया था भगवान परशुराम जो थे वो स्वयं वहाँ पे रुके हुए थे। तो हम यहाँ पे भीष्म पितामह का ग्लोरियस हम यहाँ पे देख सकते। हरे कृष्णा। या प्रभु जी, हरे कृष्णा। या हरे कृष्णा। और एक ऋषि का आई थिंक तुमने बताया जो एकत थे, जो द्वितीय तृतीय के जो बड़े भाई थे, तो ही वॉज अ प्रीस्ट, मतलब उनके मुनि थे वो मिथिला नगरी के। सो ये पूछना था, ये मतलब जो महाराज जनक थे उनके टाइम का था या मतलब मिथिला के कब, मतलब कौन सा इसमें थे, किस महाराज के मुनि थे वो, इफ यू नो। ये जैसे कि हाँ, आई थिंक नंदिनी माता जी उनको पता रहेगा प्रभु जी, he was so many, मतलब उनको बहुत सारा आइडिया है इसके ऊपर। हरे कृष्ण। हाँ नंदिनी माता जी, सतानंद that is his name, that is his one of his name, no, Shatanand, but Gautamasan. Yeah. But I want to know, like he was priest for Mithila Nagari, but for which king? I'm just trying to figure out for in which reign he was present. There are many Janakas in that reign. So he was there with it was Sita's father. Yeah, I'm trying to figure out which reign, which period he was. Like agar hum log ye samjhe he was Sita's Kalyana, he was there. Janaki's Kalyana marriage, he was there. He only did the Okay, great. Thanks. I have to see Arundhati during marriage time. So okay. Vasishtha didn't want to conduct. He asked Shatanand to do the rest. Okay. So this gives a very strong base. Actually, all these three brothers, Ekat, Dvita and Trita, they were from the period of Janak Maharaj. And they were having so long life. They were during Trita Yuga also, when Pitamaha Bhishma was passing away, whole Mahabharata was over, still they were there. So that means, this shows that they were having a very, very long life. This is what I want to just trying to figure out. Thank you, Nandini Mataji. Yes. Thank you, Saradhi Prabhu. Hare Krishna, Dandavat Pranam. प्रभु जी, माता जी, हरे कृष्णा। थैंक यू सर्वदेव प्रभु जी। फ्राइडे, संडे, मंडे इतना अच्छा प्रभु जी आपने ये प्रभु जी स्टडी करके आप जो करते, और कल भी आपने पूरा दिन सुबह में, दोपहर को और शाम को भी इतना अच्छा किया प्रभु जी। जय हो प्रभु, दंडवत प्रणाम प्रभु, हरे कृष्णा। प्रभु का कंटिन्यूस 3 दिन हैट्रिक है, और कल का दिन है पूरा दिन में फिर ऑफिस। All glories to Saradev Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you for giving us seva, Prabhu. Prabhu ji, एक क्वेश्चन कल सानिका माता जी ने रेज किया था, कल के इसमें से प्रभु, if we have 6 minutes, तो अगर किसी का कमेंट। Yeah, okay. हाँ, पहले कमेंट अगर किसी का है तो ले लो, या प्लीज। सूरत माधव। Yeah, प्रभु। सूरत माधव। प्रेम सगा प्रभु। थैंक यू सूरत माधव प्रभु आल्सो। सूरत माधव प्रभु की वजह से कुछ पॉइंट्स भी दिए उन्होंने, बहुत सारे पॉइंट्स सूरत माधव प्रभु जी ने भी शेयर किया। हरे कृष्णा। मैं तो फोन उठाना ही बंद कर दिया उसने। हरे कृष्णा। सत्यराज प्रभु है। Yes, Surat Madhav, yeah.
नहीं नहीं प्रभु, कल एक्चुअली वो फोन ऐसे साइड में रखा था ताकि वो रामकृष्णा उसके साथ तो पूरा मोबाइल मांगता है, इसकी वजह से इसलिए मैंने उस साइलेंट पे रखा। हरे कृष्ण, थैंक यू सर्वदेव गिरिधर प्रभु। गुरु महाराज ने अच्छा नाम दिया आपको, सर्वदेव गिरिधारी, मतलब पूरा आपने वो जो जैसे गोवर्धन को लॉर्ड ने उठाया था, आपने 3 दिन पूरा प्रीचिंग का भार उठा के बहुत अच्छी तरह से ये किया प्रभु। हरे कृष्णा, दंडवत दंडवत, मे यू कंटिन्यू। हरे कृष्णा, हरे कृष्णा। सत्यराज जी, मैं एक मिनट लेता हूँ खाली। एक्चुअली दिस शोज अ वेरी नाइस क्वालिटी ऑफ ए वैष्णवा, कि हमारे अंदर क्या क्वालिटी होनी चाहिए। मतलब उनको ऐसा नहीं है कि अरे नहीं प्रभु मेरे को तैयारी करना पड़ेगा, मैं देखता हूँ बाद में सोचता हूँ, नहीं सेवा इमीडिएटली बहुत एकदम सरोदय प्रभु और सूरत माधव प्रभु दिस क्वालिटी इज रिक्वायर्ड। क्योंकि हम लोग को जब सेवा करना है, चाहे अपने गुरु महाराज का हो, किसी वैष्णव का हो, प्रभुपाद जी का हो, तो वी कैनॉट मुझे तैयारी करना है, मुझे देखना है, मुझे सोचना है, ऐसा मतलब यू विल लूज दैट अपॉर्चुनिटी टू डू द सेवा। सो दिस इज अ वेरी नाइस क्वालिटी, वी शुड लर्न फ्रॉम बोथ ऑफ देम। थैंक यू सर्वदेव प्रभु एंड थैंक यू सूरत माधव प्रभु फॉर बीइंग part of our association. Hare Krishna. Hare Krishna Prabhuji, thank you. Prabhuji, thank you. Sarvodaya Giridhari Prabhu, बहुत अच्छा क्लास, और आपने इतने पॉइंट्स बताए, और शिला प्रभुपाद जी का जो पास टाइम बताया वो भी बहुत अच्छा था प्रभु जी। सो जैसे अभी गोपी प्रभु जी ने बताया कि आप और सूरत माधव प्रभु एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हो मेरे लिए भी, तो थैंक यू प्रभु जी, एंड थैंक यू बी अ पार्ट ऑफ अवर फैमिली प्रभु जी। हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम, दंडवत प्रणाम प्रभु, और कृष्ण तो श्री प्रभुपाद गुरु महाराज। या प्रभु जी, एक क्वेश्चन कल सानिका माता जी ने रेस किया था कि ये जैसे कि ये जो भरद्वाज ऋषि के बारे में हम लोग कल देख रहे थे, तो वहां पे कहा गया था कि ये जो जो ऋषि मुनि थे, इन्होंने मतलब एक सुंदर सुंदर एक स्वर्गीय अप्सरा को उन्होंने देख लिया था, ग्रहताई, तो उनको देखकर वह आकर्षित हो गए और उनका वीर्य का निर्वाहन हुआ, तो और उस वीर्य से देन द्रोणाचार्य का जन्म हुआ। तो द फर्स्ट पार्ट, जैसे कि ये भी बहुत बड़े ऋषि मुनि हैं, भरद्वाज ऋषि, और बट जो अट्रैक्शन जो हुआ प्रभु ये जो इनसे ग्रहताई से, तो हाउ वी कैन सी, मतलब हम उसको किस तरह देखें प्रभु। दिस इज वन क्वेश्चन रेज बाय सानिका माता जी, मतलब इतने बड़े ऋषि मुनि होने के बावजूद भी वो जो अट्रैक्शन उनको हो रहा है, तो हम उसको किस तरह देखें, वो सानिका माता जी का एक क्वेश्चन था प्रभु। या वेरी नाइस philosophical wonderful question. I request Surat Madha Prabhu, Satyaraj Prabhu, Uddhav Presh Prabhu to please give some input. Actually it's a very nice question. Indra will not allow anyone to do much of tapas because he will come and trash everything. So in that way we know about Vishwamitra, Shakuntala, Menaka came and destroyed his tapas. So in that way, many people will try to come and will not allow them to continue their tapas. So all these things happen because of that. Okay, so Mataji's point is she was sent by somebody to spoil his tapasya. I don't know the story about Bharadwaj. But I know Gritachi, Apsara came and he was attracted and he ejected his semen. But I don't know about this. So he was sent by somebody or what? Please, if anybody has any idea.
by whom she was sent. Can you please share? हरे कृष्ण माता प्रभू जी, एक्चुअली मतलब सानिका माता जी का क्वेश्चन ये था कि जब कोई माता जी है उनसे अगर कोई अपराध हो गया तो उनके लिए इतने सब मतलब शिक्षा, मतलब उनको इतने सब बोलते हैं ना गलतियों को उनको तो मतलब शिक्षा मिलती है, लेकिन जो कोई मेल मतलब जो कोई प्रभु जी है, जो कोई ऋषि मुनि है, उनसे उन्होंने इतनी बार गलतियां की है तो उनको क्यों मतलब उस लेवल पे उनको शिक्षा उनको क्यों नहीं पनिशमेंट मिलते हैं? सानिका माता जी बराबर है ना आपका, यही सवाल था ना माता जी? इफ आई एम सॉरी इफ आई एम रॉन्ग माता जी। हरे कृष्णा प्रभु। हाँ माता जी, हाँ माता जी, वो रेणुका माता के इसके ऊपर ये सवाल आया था प्रभु, जैसे कि उनके वो जब बाहर गए थे तो परशुराम ने उनका वध किया था ना, ये स्टोरी के ऊपर आते हैं, उनको पनिशमेंट मिलती है प्रभु। और जैसे कि सरोदय प्रभु ने बताया था कि वो ऋषि मुनि जा रहे थे अप्सरा को देखकर, उनको उनके मन में उसके लिए गलत मतलब गलत अभी क्या बोल सकते मुझे भी पता नहीं है प्रभु, तो उनको जैसे मन में ये ख्याल आया मतलब मोहित हो गए, और मोहित होने के बाद उनका मतलब उनके विद्या को बर्तन में लेकर वो उनका ऋषि मुनि का ये था, वो तो अप्सरा थी प्रभु, वो भी तो अलग ये थी ना, तो उसके ऊपर ये सवाल आया था प्रभु। या मतलब क्वेश्चन जैसे समीर प्रभु ने बोला वही है ना माता जी, या जैसे सरोदय प्रभु ने बोला, क्योंकि दोनों का अलग अलग एंगल है माता जी। या प्रभु, एक्चुअली दोनों क्वेश्चन दो जन से आया था प्रभु, एक जया माता जी से आया था कि इतने छोटे मतलब उन्होंने सिर्फ अट्रैक्ट हुए और यहाँ पे जो उनके जो जन्मे ये थे जन्मे जया जमदाग्नि सॉरी, उन्होंने सीधा कहा कि इनका वध कर दो, इनके मतलब इनको मन में गलत ख्याल आया तो इतना छोटा बात के लिए उन्होंने वध करने का कहा है। तो फिर ये जो दूसरे जो ऋषि मुनि थे दूसरे पार्ट में भरद्वाज ऋषि, ये तो उनका भी वीर्य ये हुआ, तो मतलब हाउ मतलब ये मतलब एक्चुअली देखा जाए तो प्रभु जी देर आर टू क्वेश्चन वी कैन से, मतलब जय माता जी ने पूछा कि इतने छोटे मतलब उन्होंने सिर्फ सोचा और जमदाग्नि ने कहा कि आप इनका वध कर दो आप उनके चारों पुत्रों को, तो देन परशुराम वाज द छोटे थे एक सबसे, बट वो बहुत बुद्धिमान थे उसके लिए उन्होंने उनका वध कर दिया। एंड सेम अगला स्टोरी में जब आया कि भरद्वाज ऋषि का कि उन्होंने अपना वीर्य निर्वाण कर दिया, तो माता जी वही पूछ रहे थे कि ये सब इतने बड़े ऋषि होके भी मतलब एक तो है कि इतने बड़े ऋषि होके भी हाउ वी कैन सी देर इज, माता जी ने एक स्टोरी और कनेक्ट किया आई नॉट रिमेम्बर, वो जो बोट में वो जो मछली जो पकड़ती है ना प्रभु जी उनका गंध पराशर मुनि, हाँ दैट माता जी ने वहां पे या वहां पे भी उन्होंने बोले कि पराशर मुनि गए फिर वो बोट में फिर उनसे वो पुत्र उत्पन्न हुए, तो हम ये स्टोरी को किस एंगल में देखें, मतलब इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि होकर मतलब ये सब हुआ है, तो वही माता जी देर इज थ्री स्टोरी कनेक्ट हुआ प्रभु, तो हाउ वी कैन सी ऑल दिस थिंग मतलब ना इतने बड़े ऋषि मुनि होकर इस तरह माता जी पूछा जा रहे, करेक्ट सानिका माता जी? या प्रभु, या हरे कृष्णा, या सूरत माता प्रभु, यू वुड लाइक टू अटेम्प्ट और उद्धव प्रेस प्रभु जी? हरे कृष्णा प्रभु, या माता जी, केटी स्कूल मोबाइल चालू है लेकिन उन्होंने वो पूजा कर रहे हैं। अच्छा अच्छा, ओके ओके, ठीक है ठीक है, ओके ठीक है, आई थिंक सूरत माधव भी बिजी होगा तो विल क्विकली टेक, अपने पास टाइम नहीं है, तो इसको देखते हैं हम लोग दो एंगल है कि एक कि कैसे मतलब
ये जो इतने बड़े बड़े ऋषि हैं इनके मन में ये विचार कैसे आ सकता है। और दूसरा एंगल ये है कि ऋषि करते हैं तो उनको कोई सजा नहीं मिलता, लेकिन स्त्री करती है तो उसको तुरंत गला काटने के लिए बोल दिया। तो दिस आर टू एंगल्स। और तीनों स्टोरी में वी कैन सी कि पराशर मुनि अट्रैक्ट हो गए थे सत्यवती की तरफ। तो और दूसरा था अपने जो घृतचि की तरफ अट्रैक्ट हो गए थे भारद्वाज मुनि। तो एक्चुअली इफ यू सी इसको हम लोग दो एंगल से देख सकते हैं। एक कि माया, हम लोग को ये लेसन लेना चाहिए कि माया इज़ वेरी स्ट्रॉन्ग। इवन हम लोग अगर ब्रह्मा जी को देखें तो ब्रह्मा जी वॉज ऑल्सो अट्रैक्टेड टू हिज ओन डॉटर विच इज़ वेरी सिंफुल। मतलब ही गॉट सो लस्टी कि अपने बेटी के पीछे भागने लगे थे। शिव जी को बहुत गुस्सा आ गया कि मतलब शिव जी भी उनके पुत्र हैं, दैट मीन्स वो उनकी बहन हो गई। एंड माई फादर इज डूइंग सच एबोमिनल थिंग एंड ही गॉट एंग्री और त्रिशूल लेके उनके पीछे भागे थे। तो इन ए वे मतलब फर्स्ट एंगल ये है, इसको ये समझना चाहिए हम लोगों की माया इज वेरी पावरफुल। एंड जैसे इसको मैथुनागार कहा गया है कि हमारा जो सबसे बड़ा जो प्रभुपाद जी बोलते हैं हमेशा जो ब्लॉक है हमारा जो चेन जो हमको बांध के रखती है इस मटेरियल वर्ल्ड से है दिस इज दिस सेक्स लाइफ। तो इससे बच के रहना चाहिए। और ये लोग बड़े बड़े ऋषि जो हैं जैसे ब्रह्मा जी हैं, गृध जी है, पराशर मुनि, दे गिव दे सर्टेन एग्जाम्पल कि मतलब कि इसको ही बच नहीं सकता। एक्चुअली दे आर ग्रेट डिवोटीज बट मतलब दे प्ले अ रोल। और हम लोग ऐसा ही बोल सकते हैं कि ये भगवान का लीला है। तो फर्स्ट थिंग इज वी शुड बी केयरफुल अबाउट माया। हम लोगों को बहुत केयरफुल रहना है, वी कैन फॉल डाउन एनी टाइम बिकॉज ऑफ दिस। और सेकंड है कि ये भगवान का लीला है, भगवान कराते हैं ये। तो ब्रह्मा जी तो 12 महाजन में आते हैं, ही इज वन ऑफ द 12 महाजनास। स्टिल इवन ही इज नॉट आउट ऑफ माया। एंड वो मतलब एक भगवान दिखाना चाहते हैं कि माया इज वेरी पावरफुल एंड यू हैव टू टेक ओनली शेल्टर ऑफ मी। तो ये भगवान का एक पास्ट टाइम था। और जैसे घृतचि का भी जो है भारद्वाज मुनि का, तो भारद्वाज मुनि अगर ऐसा नहीं होता था तो द्रोणाचार्य जी का अवतार नहीं होता था। सो द्रोणाचार्य वॉज ऑल्सो रिक्वायर्ड फॉर महाभारत। तो इट बिकम्स अ पार्ट ऑफ अ पास्ट टाइम। या पराशर मुनि का ले लो, अगर पराशर मुनि सत्यवती से संपर्क में नहीं आते तो व्यासदेव जी नहीं आते थे। सो इट इज अ पार्ट ऑफ अ भगवान का लीला। तो वो मतलब भगवान ही कराते हैं ये एंड दे गेट अट्रैक्टेड टू दैट। जैसे हम लोग और एक देखें, हम लोग कश्यप मुनि और दीतिका, तो उनसे सारे दैत्य आते हैं। तो भगवान दिखाना चाहते हैं कि जब असुर होते हैं यानी देवता जब होते हैं तो असुर लोग भी जो आते हैं, तो अगर दिति माता अगर वो लस्टी नहीं होती और कश्यप मुनि के पीछे नहीं पड़ती तो दैत्य नहीं आते थे। तो दिस इज ऑल्सो पार्ट फर्स्ट टाइम अपलॉड। तो दिस वॉज फर्स्ट एंगल कि कैसे अट्रैक्ट हो सकते हैं। और दूसरा है कि स्त्रियों को इतना शिक्षा है और पुरुषों को इतना क्यों नहीं है। ये एक थॉट लोगों के मन में आता है कि स्पेशली माता जी लोगों को, ये क्या, ये तो इतना ऋषि इतना बड़ा वो विश्वामित्र मुनि ऐसा कर दिया उसको कुछ शिक्षा नहीं मिला, भारद्वाज मुनि ऐसा किया उसको शिक्षा नहीं मिला। सो दैट इज एक्चुअली रॉन्ग। बट इफ यू सी विश्वामित्र मुनि 60,000 वर्ष तपस्या किया था एंड वो जब खत्म होने वाला था, जस्ट अबाउट टू फिनिश, तब मेनका आई थी और उनका पतन करवा दिया। तो उनके लिए सबसे बड़ा शिक्षा यही है, जैसे कोई स्प्रिंटर भाग रहा है एट फुल स्पीड, ठीक है, और वो जस्ट अभी जो बाउंड्री लाइन जो है जो विनिंग पोस्ट है उसको पहुंचने वाला है, सडनली कोई बीच में आके उसको टांग अड़ा दे और वो गिर जाए उधर, तो उसका जो इतने साल का मेहनत है, जो 10 साल से वो ओलंपिक्स का तैयारी कर रहा है, इट्स ऑल वेस्ट। दैट इज द बिगेस्ट फेलियर ऑफ हिज लाइफ एंड अगेन ही हैज टू रिवर्क ऑन दैट। किसी भी ऋषि मुनि के लिए टू फेल इन हिज पर्पस इज द बिगेस्ट
शिक्षा, एंड ऐसा नहीं कि इमीडिएटली दे वापस शुद्ध हो जाते हैं और वापस से अपना तपस्या करने लग जाते हैं. दे नीड टू रिवर्क ऑन दैट, पूरा वापस जो है उनको रिस्टार्ट करना पड़ता है अपना स्पिरिचुअल लाइफ पूरा. सो दैट इज अ वेरी बिग टॉर्चर फॉर दैट ऋषि मुनि. दैट इज वन एंगल. और या दैट्स इट, आई थिंक आई हैव कवर्ड माय पॉइंट्स. और किसी का कुछ है तो शेयर कर सकते हैं. हरे कृष्णा. थैंक यू प्रभु जी. एक्चुअली कल जीवपवन प्रभु जी, विश्वामित्र जी का एग्जांपल आपने जो बताया वही कि मतलब उनका इतना डाउनफॉल हो गया तो उन्होंने जो इतने सालों की जो तपस्या की थी वो भी पूरी मतलब चली गई. थैंक यू प्रभु जी. हरे कृष्णा. हाँ, और एक चीज था इसमें कि जैसे शास्त्रों में आई डोंट नो मतलब ये ऐसा क्यों है, बट शास्त्रों में इट इज वेरी स्ट्रिक्ट फॉर वुमन कि अगर किसी स्त्री से, माता से अगर कोई गलती होती है तो शी हैज टू अंडरगो लॉट ऑफ थिंग्स. जैसे हम लोग अभी सीता माता का भी एग्जांपल देख लें, उसका कोई गलती नहीं था बट स्टिल उनको जो था अग्नि परीक्षा देना पड़ा. तो बहुत से माताएं ये बोलती है अरे भगवान राम ने क्यों अग्नि परीक्षा नहीं दिया, बिकॉज वो है अपना विधि कल्चर ही है सर, उसमें हम लोग क्वेश्चन नहीं उठा सकते कि भगवान ने ऐसा एक स्टैंडर्ड बना के रखा. फॉर वुमन इट इज मोर स्ट्रिक्ट. एक हम लोग ये भी देख सकते हैं भगवद गीता से कि वुमन आर वेरी वीक, दे आर वेरी इमोशनल, तो दे वे वेरी इजीली गेट कैरिड अवे, तो उनका पतन जो है बहुत जल्दी हो सकता है. इसके लिए इतना ज़्यादा सब रूल्स एंड रेगुलेशन, अच्छा कपड़ा पहनो, ये करो वो करो, ऐसा वैसा वैसा वैसा, मतलब इट्स ऑल वेरी स्ट्रिक्ट फॉर दैट. सो दैट इज one thing I wanted to add. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you so much, Gopimar Prabhuji. बहुत अच्छे से आपने वो कनेक्ट किया प्रभु, एंड बहुत अच्छे से आपने इसका प्रभु जी आंसर ये किया प्रभु. फॉर दैट थैंक यू सो मच. आई थिंक टुडे जयद माता जी इज नॉट हियर, पॉसिबली अगर वो शायद फिर से पूछेंगे तो वी कैन टेक अप दिस आंसर प्रभु. थैंक यू सो मच प्रभु, वंडरफुली आपने ये बताया प्रभु. ऑल ग्लोरी टू श्री प्रभुपाद. अगर वो पूछेगी तो हम लोग उस पर रिकॉर्डिंग भेज देंगे, बोले रिकॉर्डिंग सुन ले तो. हरे कृष्णा. या प्रभु थैंक यू सो मच. या प्रभु. सो प्रभु वी विल स्टॉप हियर प्रभु.